Gondatisha Bukastiwo 44 Raimavalleyo Congress Habanogo Kokjab Khlaijaka Tangshalo Finibus Kagni 2028 Bidan Sabha Chongbari Rukshawi Shiklarokno Shikangai Telangnani Shiklarokno Buskango Naraknani Te District President Chongjagmarokno Tui Kok Sakha AICC Dholai District Observer Murugan Moniratnam Tei Tongologyo Dholai District Congressni Leader Nidu Marak AICC Tripura Youth Congressni President नीलकमल शाह। नमस्ते। संगठन सृजन अभियान के द्वारा हमारा AICC ने हम लोग किधर भेजा है, हर एक जिले में जाके संगठन कैसा चल रहा है, ब्लॉक अध्यक्ष डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट का परफॉर्मेंस कैसा है, वो ठीक से काम कर रहा नहीं है। अगर काम नहीं किया तो दूसरे कोई आगे अच्छा काम करने को मौका मिलने का एक रास्ता बनाने का ये प्रयास है। ऐसा हम लोग त्रिपुरा में 9 डिस्ट्रिक्ट में 9 ऑब्जर्वर्स ऑलरेडी काम कर रहा है। मैं इधर अम्बासा का डिस्ट्रिक्ट का ऑब्जर्वर हूँ। ऑलरेडी हम लोग अम्बासा में मीटिंग किया, डिस्ट्रिक्ट का लेवल मीटिंग हो गया, ब्लॉक का लेवल का भी हो गया। हम लोग रईमावली में आज हम लोग कर रहे हैं। हम लोग रईमावली ब्लॉक लेवल में लीडर से उनसे भी बात किया, महिला कांग्रेस से भी बात किया, वर्कर से ब्लॉक लेवल बूथ लेवल का और मंडल लेवल का लीडर से भी बात किया। उनका भी सजेशन लिया हम लोग किसको किया तो अच्छा रहेगा, डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष करके हम लोग बातचीत करके ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस से हम लोग ये डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष को चुनाव करना करके हमारा ये प्रयास है। अभी तो सारा इंडिया में ये प्रक्रिया चल रहा है, बहुत जगह में बहुत अच्छा रिस्पांस है। नया नया यूथ लोग इसमें मौका मिला है। ये पार्टी को आगे 2028 इलेक्शन में जितवाने के लिए हमारा डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष, ब्लॉक अध्यक्ष, बूथ लेवल अध्यक्ष से काम करके पार्टी को आगे लेके जाने का ये प्रयास है। ये सिस्टमेटिकली हम लोग कांग्रेस का जो स्लोगन है सबको साथ में लेके जाना, वो हमारा काम है। इसमें हम लोग SC ST OBC माइनॉरिटी महिला सबको मौका मिलना करके ये काम हम लोग कर रहा है। हमारा डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष अभी निधु मारक जी भी अच्छा काम कर रहा है और ब्लॉक अध्यक्ष रंजीत जी भी बहुत अच्छा काम कर रहा है। और आगे 2028 इलेक्शन में रईमावली में भी हम लोग कांग्रेस जीतना, उसके लिए क्या काम करना वो दिशा पे हम लोग ये संगठन सृजन अभियान को हम लोग शुरू किया है। Iriginai naithok iriginai hamjangai bagai naithok te quality kaham iriginai tabuk hatiwo belei rang klaibaino manthugui tongo manthogo yak bai takja iriginai chamuthu irisha kanboro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini iriginai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakum toya kharu joto manthogo haike lerida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan borok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phajago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lerida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa Kokdu number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548